हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। आज वीवो ने न्यू लॉन्च कर दिया है वो Y28, जो कि 5G फ़ोन सबसे लेटेस्ट फ़ोन है। आज के डेट में बहुत ही अच्छा चल रहा है। इसका प्राइस बहुत ही कॉस्टली में दिया है आप लोगों को। Y28 5G, इसमें तीन वेरिएंट आ रहे हैं सॉरी। 4 128 और 6 128 एंड 8 128, जो कि एक 14,000 के रेंज में है, एक 15,500 और 17 के रेंज में। आप लोग